Hello students, how are you to all? I hope all of you feel good. Students, today I am going to teach you chapter number 1 of our social science book. And the name of the chapter is The Land of Dense Forest, class 5th, chapter number 1, second term book. The Land of Dense Forest. It is a picture of equatorial forest of the world. The region between the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn is the equatorial region. That means वो region जो Tropic of Cancer और Tropic of Capricorn के बीच में है, that is our equatorial region. The region has hot and wet climate. यहाँ का region का climate hot and wet होता है. The Democratic Republic of Congo lies in this region. DRC इसी region में lie करती है. Now let us talk about the DRC or the Democratic Republic of Congo. The DRC is the second largest country in Africa. Africa ki second largest country hai DRC after Algeria. Algeria ke baad. It has an area of about 23.5 lakh square kilometer. Iska area 23.5 lakh square kilometer hai. The equator passes through the northern part of the country. जो कंट्री के नॉर्थन पार्ट से इक्वेटर पास होती है. नाउ लेट्स टॉक अबाउट लोकेशन. द कंट्री इज लोकेटेड इन सेंट्रल अफ्रीका. ये कंट्री सेंट्रल अफ्रीका में लोकेट है. इट इज सराउंडेड बाय 9 कंट्रीज. ये कंट्री 9 कंट्रीज से सराउंडेड है. नाउ लेट्स टॉक अबाउट लैंड. रिवर कॉन्गो द सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर इन अफ्रीका. जो रिवर कॉन्गो है वो सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर अफ्रीका की है. फ्लोस थ्रू द कंट्री. कंट्री में बहती है. दिस रिवर इज नोन एज द हाईवे ऑफ सेंट्रल अफ्रीका. इसी रिवर को हाईवे ऑफ सेंट्रल अफ्रीका बोलते हैं. रिवर कॉन्गो इज ऑल्सो नोन एज द हाईवे ऑफ सेंट्रल अफ्रीका. द कंट्री लाइज इन द सेंटर ऑफ द रिवर बेसिन. कंट्री के सेंटर में लाई करता है रिवर बेसिन. रिवर बेसिन मीन्स नदियों की घाटी. विच इज अ वास्ट. Here one fact wise is this. River Congo originate in the highlands of East Africa. River Congo originate हुई है highlands of East Africa से and flow into the Atlantic Ocean. और Atlantic Ocean में flow होती है. The famous Inga Falls are in the lower course of the river. जो famous Inga Falls है ये river के lower course में है. Which is a vast low-lying area covered with rainforest. ये जो area है low-lying area है and it is covered with rainforest. Rainforest से covered है. It is surrounded by mountains and plateaus. ये जो area है जो DRC का area, it is surrounded by mountains and plateaus. पहाड़ों और plateaus से घिरा हुआ है. Towards the northeast lies the Ruwenzori mountain. North और east की तरह अगर हम चले जाएं तो Ruwenzori mountain है. माउंट मार्गरीटा इज द हाईएस्ट पीक इन दिस रेंज. यहाँ की सबसे ऊंची चोटी मार्गरीटा है. मार्गरीटा इज द हाईएस्ट पीक इन द डीआरसी. द कंट्री हैज 4 मेजर लेक्स. इस कंट्री के 4 मेजर लेक्स भी हैं. दीस आर एल्बर्ट, एडवर्ड, कीवू एंड तंगानकिया. दीस आर द 4 मेजर लेक्स इन डीआरसी. These lakes lie along the eastern boundary of the country. ये जो lakes हैं eastern boundary से थोड़ा touch होते हैं. River Congo flows through the tropical rainforest of the country. River Congo flows through the tropical rainforest of the country. Now let us talk about the climate. The country has an equatorial climate. इस country का जो climate है equatorial climate है. It is very hot and rain throughout the year. इधर का जो climate है hot and rainy throughout the year. पूरे साल hot और rainy है. Humidity is high which make it uncomfortable at time. इतनी humidity हो जाती है कि लोगों को कभी कभी uncomfortable feel होता है. Mornings are generally pleasant. यहाँ की morning generally pleasant है. At noon the temperature is very high. शाम के समय टेम्परेचर बहुत हाई हो जाता है. एंड द हीट इज अनबियरेबल. और हीट इतनी हो जाती है कि सहन नहीं कर सकते. ग्रेजुअली क्लाउड्स बिल्डअप. कभी कभी फिर धीरे धीरे क्लाउड्स बिल्डअप होते हैं रिजल्टिंग इन हैवी रेन इन द आफ्टरनून. और इसका रिजल्ट ये होता है कि आफ्टरनून में काफ़ी बारिश हो जाती है.
इवनिंग्स एंड नाइट्स आर कूल एंड कंफर्टेबल. इवनिंग और नाइट्स कूल होती हैं, कंफर्टेबल होती हैं. नाउ लेट अस टॉक अबाउट वेजिटेशन. इन हॉट एंड ह्यूमिड रीजन ट्रीज एंड अदर प्लांट्स ग्रो क्विकली. यहाँ जो रीजन है, इस रीजन का क्लाइमेट हॉट और ह्यूमिड होने की वजह से ट्रीज और अदर प्लांट क्विकली ग्रो हो जाते हैं. द फॉरेस्ट हैव अ लार्ज वेराइटी ऑफ ट्रीज. इस फॉरेस्ट में वेराइटी ऑफ ट्रीज हैं. मोस्ट ऑफ द ट्रीज आर टॉल एंड फॉर्म अ डेंस कैनोपी. इधर बहुत सारे ट्रीज टॉल हैं और डेंस कैनोपी बनाते हैं टॉप पर. इवन सनलाइट कैन पास थ्रू इट. जो सनलाइट होती है वो भी पास नहीं होती है डीप कैनोपी में. दीज फॉरेस्ट रिमेन ग्रीन थ्रू आउट द ईयर. ये फॉरेस्ट पूरे साल ग्रीन रहते हैं एंड आर कॉल्ड एवरग्रीन फॉरेस्ट. और इन्हें एवरग्रीन फॉरेस्ट के नाम से भी जानते हैं. दीज फॉरेस्ट आर सो डेंस दैट इट इज़ डिफिकल्ट टू पास थ्रू दैम. ये फॉरेस्ट बहुत डेंस होते हैं इसलिए इसमें के बीच में से पास करना बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है. नाउ लेट अस टॉक अबाउट वाइल्ड लाइफ. द फॉरेस्ट आर रिच इन वाइल्ड लाइफ. ये जो फॉरेस्ट है ये रिच है वाइल्ड लाइफ से. गोरिल्लास, चिंपांजीज, मंकीज, बोनोबूज एंड बेबून्स आर फाउंड हियर. दीज आर द वाइल्ड एनिमल फाउंड इन हियर ओनली फ्रॉम वेयर DRC. मार्शी लैंड आर होम टू द हिप्पोपोटामस, रिनोसोरस एंड द एलिफेंट्स. मार्शी लैंड्स, कीचड़ वाला इलाका, दलदली इलाका, आर होम टू द हिप्पोपोटामस एंड रिनोसोरस एंड द एलिफेंट्स. हिप्पोपोटामस, रिनोसोरस और एलिफेंट का घर है. द रिवर्स एंड लेक्स आर फुल ऑफ क्रोकोडाइल्स. ये जो रिवर्स हैं फुल ऑफ क्रोकोडाइल्स, एलिगेटर एंड फिश. ऑकापीस एंड एंटीलोप्स आर फाउंड इन दिस फॉरेस्ट ऑफ इटोरी. लाइक चीतास, हेना, जिराफ्स एंड बफेलोस लाइव इन द ग्रासलैंड्स. पेलिकन्स, डक्स, आउल्स एंड ईगल्स आर सम ऑफ द वर्ल्ड फाउंड हियर. सो स्टूडेंट्स, इट इज़ द वाइल्ड लाइफ ऑफ DRC. नाउ इट इज़ इनफ टू यू. मीट यू इन द नेक्स्ट वीडियो. गुड डे.